हे गाइस, मैं इंट्रो ना अलग से फिल्म कर लूंगा, मैं ऐसे बार बार नहीं कर सकता ऐसा। तू फिर से मोह हाँ रहा है? तो टैंक ले महंगा मॉडल लेते हैं। हाँ नहीं नहीं, मैं वो तो कह रहा हूँ, मैं तू फिर से सपोर्ट है। नेक्स्ट डीपीएस ब्रोस करते हैं भाई एक। ओके लेट्स गिव द पीपल व्हाट दे वांट। भाई मैंने देखा ये वाला कॉम्बिनेशन ना हमारा अच्छा है। टैंक और सपोर्ट। टैंक सपोर्ट का। हाँ हम लोग हाँ ये इसको इन्वर्स भी कर सकते हैं, मैं कब मोयरा और आते हैं तू हम ये। टैंक, है ना? टैंक सपोर्ट भी नहीं, टैंक और मोयरा। मोयरा कॉमन है हाँ। गाइस ये टैंक एंड क्यूट है। मोयरा। गाइस ये क्यूट है, देख रहे हो तुम? सिग्मा का। अरे वीडियो होगी सामने, बस हेडशॉट पड़ जाएगा। ओरिसा। ओडिशा के अगेंस्ट क्या खेला जाए? भाई खुद खेला जाए, छोड़ तेरे को धक्का ना मार दे ब्रिज से नीचे, हाँ वो ब्रिज के ध्यान तो रखना। आगे निकल आए हम। इतना क्या मत जा भाई। भाई मर्सी को मैंने हम पत्थर नहीं भी आ मार सकते दिया। ना। कोई मरा नहीं है उनका, हम आगे आ नहीं सकते, एक डीपीएस यहाँ खड़ा है देख। वो तो मार डीपीएस ही रहा है। देखेंगे यार, मैं तो टैंक को मारने की कोशिश कर रहा हूँ। इतना क्या मत जा रहा, मैं तो हील कर नहीं पा रहा यहाँ से। तो एज अ टैंक हमेशा टीम के साथ लिए खेलना पड़ता है आपको। दैट गिव्स यू द बेस्ट चांस टू विन। ये हमारा पत्थर, कश्मीर जोक। ओ भाई क्या पनीर टिक्का मारा उसने मुझे। पनीर टिक्का। वो ऐसे मेरे को ना हमेशा मैं उसको ऐसे विजुलाइज करता हूँ, जब जब भी वो स्पीयर फेंकती है ना रिसा, यहाँ पे देखो वो पनीर टिक्के में टूथपिक नहीं डालते हम, सेम लगता है मुझे वो। हाँ शूट एज मच एज यू वांट ब्रो। पहला किल भाई फाइनली। भाई उनकी मर्सी ने उठा दिया। मेरा अल्ट रेडी तो है, सही अपॉर्चुनेट मोमेंट मिले तो मैं मारूं। मर्सी मार दी भाई, मर्सी से। ओ लावा मारा है वो, प्लेडो लावा। जिंदा है ना तू। हाँ हाँ मैं तो हम्म। मैं अमर हूँ मैं, जब तक मोयरा खेल रहे हो ना आप। 3 स्टैट्स अरे होते हैं। मरने तो मुश्किल से मरने दूंगा भाई मैं। अरे अरे भाई फिल्मी एकदम। कमेंट्स में तेरी अगर कोई बढ़िया है। अगर स्ट्रेंजर्स ऐसे देख रहे हो ना भाई, कहते तरुण इज ट्रू हीलर, ट्रू ओजी। नो होमो नो होमो। जस्ट गेम गेम स्पिरिट। अरे भाई तुमने तो यू मेड इट बैड ब्रो, मैं तो उससे सब बोल भी नहीं रहा था। तुम्हारे दिमाग में यही सब चलता है भाई। भाई पत्थर मार दे उसको इतनी दूर से। शुक्र है भाई ये सब नहीं। भाई क्या पत्थर, ओ ले आए भाई। फैर आ रही है अब। पीछे की मत। ऐसे है ना, मार देगा सारा को। बैशन को अगर पता है अपना स्किल तो। फिलहाल तो हम लोग अच्छा खेल रहे हैं, टचवुड। ओ भाई क्या मारा इसने। भाई वेट कर रहा था ये। फैरा है उधर। यार मैं क्या करूं, ये फैरा मर्सी कर रहे हैं। द सर्वर क्लोज ड्यू टू अनएक्सपेक्टेड एरर। डैम। अरे तुम जीत जा सकते हो। सब कुछ अटक गया मेरे में। हाँ हाँ। सो भाई अबे थैंक यू यार क्या है ओवरवॉच, भाई। थैंक यू ब्लिजर्ड। दिस इज व्हाट हैपेंस एवरी गेम वी विन। अब तो इसलिए भाई तो ए रैंक, पकड़ लेता है इन लोगों को। इसलिए भाई रैंक ये अपनी तो हो रही जीत रहे यार। हैं तुमसे भाई।